Now we start with the concept of working capital. Working capital is required for the day-to-day activities of the business. Without working capital, no operation activities can run. So working capital refers to that part of total capital which is required for holding current assets. Business को चलाने के लिए हमें कुछ current assets चाहिए और इन current assets को arrange करने के लिए हमें working capital चाहिए. Now current asset is part of working capital. So first we see what is current asset. It refers to those assets which are expected to get converted into cash or cash equivalents within a period of 1 year. जिन assets को हम cash में एक साल में convert कर सकते हैं, उन assets को current assets कहा जाता है. Now example of current assets in order of liquidity. Order of liquidity, किस एसेट को हम कितनी जल्दी कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं, वह होता है ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी. द फर्स्ट इज कैश इन हैंड और कैश एट बैंक. यह सबसे ज्यादा लिक्विड एसेट है क्योंकि यह ऑलरेडी कैश के ही फॉर्म में है. देन मार्केटेबल सिक्योरिटीज. मार्केटेबल सिक्योरिटीज को हम मार्केट में जब चाहे सेल करके इसे कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं. So cash के बाद marketable securities second number पर most liquid asset है. Then comes bills receivable. Bills receivable वह debtors है जिन्होंने हमें bill of exchange sign करके दिया है. इस bill of exchange पर एक time लिखा है 2 months, 3 months. इस period के बाद हमारे debtors हमारा payment कर देंगे. So bills receivable. After this debtors come, क्योंकि debtors unsecured है, इन्हें कोई bill of exchange हमें sign करके नहीं दिया. So bills receivable के बाद liquid asset होगा हमारा debtors. Then comes finished goods inventory, means stock of finished goods. जब यह market में sale होगा तब debtors create होंगे, उसके बाद यदि debtors bill of exchange sign करते हैं तो bills receivable होगा, फिर bills receivable का payment मिलेगा, तब वह cash में convert होगा. So finished goods inventory comes after debtors. Then work in progress. Work in progress एक ऐसा material है जिसके ऊपर processing start हो चुकी है लेकिन वह अभी finished goods में convert नहीं हुआ है. Then raw material. Raw material का stock हमारे organization में जरूरी है ताकि हमारा production process continuation में रहे. Then comes prepaid expenses. जैसे insurance premium हम एक साल के लिए pay करते हैं. So the part which is in falls in the next year is prepaid expenses. So these are the current assets in order of liquidity. Now we see the concept of current liabilities. Current liabilities refer to those liabilities which are payable within a period of 1 year. जिन liabilities का payment हमें एक साल के अंदर करना होता है उन्हें हम current liabilities कहते हैं. For example, bills payable, creditors, outstanding expenses, advance received from customers. जिन customers से हमने advance किया है अब हमें उन्हें services provide करना है. So that is our liability. Now types of working capital. There are two types of working capital, gross working capital and net working capital. The formula of gross working capital is equal to sum total of all current assets. जितने current assets हैं उन सभी के total को ही हम gross working capital कहते हैं. See the example. Total current assets are suppose 1 lakh rupees and total current liabilities are 40,000. So gross working capital is equal to sum total of current assets. So it will be 1 lakh rupees. Now the second type of working capital is net working capital. The formula is current assets minus current liabilities. Now see the example. Current assets are 1 lakh and current liabilities are 40,000. So the difference is 60,000, that is our net working capital. Ab iska meaning kya hota hai? हमें बिजनेस में 1 lakh का करंट एसेट्स होल्ड करना है. डे टू डे एक्टिविटीज के लिए हमें 1 lakh रुपीस की जरूरत है. इसमें से 40,000 रुपीस हमने करंट लायबिलिटीज में से अरेंज किए हैं.
जैसे हमने अपने सप्लायर से क्रेडिट पर गुड्स परचेज किए तो हमारे क्रेडिटर्स हो गए, हमने कुछ एक्सपेंसेस का पेमेंट पेंडिंग रखा है तो हमारे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हो गए। इस तरह हमने 40,000 रुपीस अरेंज किए हैं शॉर्ट टर्म सोर्स यानी करंट लायबिलिटीज से। अब बचा हमारा 60,000 रुपीस, इसके लिए हमें लॉन्ग टर्म सोर्सेज यूज करने होंगे। इट मीन्स करंट एसेट्स आर फाइनेंस्ड थ्रू करंट लायबिलिटीज एज वेल एज लॉन्ग टर्म सोर्सेज। करंट लायबिलिटीज शॉर्ट टर्म सोर्स एंड द रिमेनिंग वी विल अरेंज फ्रॉम लॉन्ग टर्म सोर्सेज ऑफ फाइनेंस। नाउ वी सी द कॉन्सेप्ट ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल। जब भी हम गुड्स सेल करते हैं तो उससे कैश जनरेट होने में कुछ समय लगता है, इसलिए हमें वर्किंग कैपिटल अरेंज करनी होती है ताकि बिजनेस एक्टिविटी कंटिन्यू रहे। इसी टाइम गैप को टेक्निकली ऑपरेटिंग साइकिल कहा जाता है। सो ऑपरेटिंग साइकिल इज द टाइम ड्यूरेशन स्टार्टिंग फ्रॉम प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स और रॉ मटेरियल एंड एंडिंग विद सेल्स रियलाइजेशन। नाउ द नेचर एंड द लेंथ ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल डिफर्स फ्रॉम फर्म टू फर्म। फर्स्ट वी सी इट फॉर अ मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न। किसी भी मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन में सबसे पहले हम कैश से रॉ मटेरियल परचेस करते हैं, फिर इस रॉ मटेरियल पर प्रोसेसिंग स्टार्ट करते हैं तो वह वर्क इन प्रोग्रेस में कन्वर्ट होता है। वर्क इन प्रोग्रेस मीन्स ऐसा मटेरियल जिस पे प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुका है लेकिन वह अभी फिनिश गुड्स में कन्वर्ट नहीं हुआ। जब यह कन्वर्ट हो जाएगा तब उसे फिनिश गुड्स बनेंगे। फिनिश गुड्स को यदि हम क्रेडिट पे सेल करते हैं तो डेटर्स जनरेट होंगे। इन डेटर्स से जब हमें कैश रिसीव होगा तो यह कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। यदि हम फिनिश गुड्स कैश में सेल्स करते हैं तो डेटर्स जनरेट नहीं होंगे, यह डायरेक्टली कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। सो दिस इज द लेंथ ऑफ अ मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न फॉर ऑपरेटिंग साइकिल। नाउ वी सी ऑपरेटिंग साइकिल ऑफ अ ट्रेडिंग कंसर्न। ट्रेडिंग कंसर्न यानी रिटेलर्स जो गुड्स परचेज कर एज इट इज सेल कर देते हैं। सो देर इज प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स फिनिश गुड्स एंड दे सेल इट टू गेट द रियलाइजेशन ऑफ सेल्स रेवेन्यू। यदि हम क्रेडिट में सेल करेंगे तो डेटर्स जनरेट होंगे, फिर डेटर्स से कैश रियलाइज होगा। सो दिस इज द लेंथ ऑफ अ ट्रेडिंग कंसर्न फॉर ऑपरेटिंग साइकिल। Now, longer is the length of operating cycle, more is the working capital need. हर एक फर्म के लिए अलग अलग टाइम गैप होता है जब उन्हें अपने गुड्स से कैश रियलाइज होता है। यदि यह ऑपरेटिंग साइकिल का पीरियड बहुत ज्यादा है तो हमें वर्किंग कैपिटल भी ज्यादा लगेगी। जैसे ट्रेडिंग कंसर्न में ऑपरेटिंग साइकिल का पीरियड कम होता है तो उन्हें वर्किंग कैपिटल भी कम लगती है, जबकि मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन को ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड ज्यादा होता है इसलिए उनका वर्किंग कैपिटल नीड भी ज्यादा होता है। अब वी स्टार्ट विद फैक्टर्स अफेक्टिंग वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट। द फर्स्ट फैक्टर इज नेचर ऑफ बिजनेस। इफ यू आर ऑपरेटिंग अ ट्रेडिंग कंसर्न देन देयर विल बी लेस वर्किंग कैपिटल, बिकॉज जैसे ही हम गुड्स परचेज करते हैं उसे बिना प्रोसेसिंग के एज इट इज सेल कर देते हैं तो हमारी कैश जनरेट जल्दी होती है। सो वी नीड लेस वर्किंग कैपिटल। इसी तरह प्रोसेसिंग में हमारी वर्किंग कैपिटल ब्लॉक भी नहीं होती। सर्विस फर्म इफ जैसे कि डॉक्टर्स लॉयर्स सीए टीचर्स एंड अदर प्रोफेशनल हु प्रोवाइड सर्विसेज दे डोंट नीड स्टॉक ऑफ एनी काइंड ऑफ इन्वेंटरी। इसके साथ ही वे अपनी सर्विसेज कैश बेसिस पर प्रोवाइड करते हैं सो दे नीड वेरी लेस वर्किंग कैपिटल। देन मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न नीड्स मोर वर्किंग कैपिटल क्योंकि ये प्रोडक्शन करते हैं तो प्रोडक्शन के लिए इन्हें रॉ मटेरियल का स्टॉक रखना होता है। सो कंपैरेटिवली दे नीड सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ वर्किंग कैपिटल। नाउ द सेकेंड इज स्केल ऑफ ऑपरेशन। इफ योर एक्टिविटीज आर ऑन लार्ज स्केल देन यू नीड मोर वर्किंग कैपिटल, बट इफ द सेम एक्टिविटी इज ऑपरेटेड ऑन स्मॉल स्केल देन द फर्म नीड्स लेस वर्किंग कैपिटल। द थर्ड इज बिजनेस साइकिल। बिजनेस में जैसे बूम पीरियड हो सकता है, डिप्रेशन पीरियड हो सकता है। बूम कंडीशंस मीन्स द प्रोडक्शन एंड सेल्स बोथ आर वेरी हाई। तो जब प्रोडक्शन और सेल दोनों बहुत ज्यादा होगी देन द फर्म विल नीड मोर वर्किंग कैपिटल।
लेकिन डिप्रेशन पीरियड या रिसेशन पीरियड में प्रोडक्शन और सेल्स दोनों ही कम रहेंगे, कस्टमर्स कम रहेंगे, सो आपको वर्किंग कैपिटल भी कम लगेगी. नाउ द फोर्थ फैक्टर इज सीजनल फैक्टर. अकॉर्डिंग टू द चेंज इन सीजन एंड फेस्टिवल्स, स्पेशल ओकेजन्स लाइक मैरिज पीरियड, देर इज अ चेंज इन डिमांड ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. So these firms will need different working capital. Like if there is a peak season for the product and the services you are providing, you will need high working capital. If it is an off season or lean season period, then you need less working capital for the goods you are manufacturing or the services you are providing. Then the fifth is production cycle. Production cycle is the time required to convert raw material into finished goods. So if it is longer processing cycle, यदि आपको raw material को finished goods में convert करने के लिए बहुत ज़्यादा time लगता है, so आपको working capital की ज़रूरत ज़्यादा होगी. But if there is a shorter processing cycle, यानी बहुत कम समय में आपका raw material finished goods में convert हो जाता है, तो आपको कम वर्किंग कैपिटल लगेगी, क्योंकि जैसे ही गुड्स आपके रेडी होंगे आप उसे सेल करेंगे तो कैश जनरेट होगी, मींस आपको वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट भी कम होगी. देन द सिक्स्थ इज क्रेडिट अलाउड. क्रेडिट पॉलिसी इज द एवरेज टाइम नीडेड टू कलेक्ट सेल प्रोसीड्स फ्रॉम कस्टमर्स डेटर्स. क्रेडिट हम अपने कस्टमर्स को अलाउ करते हैं. So the average time we are giving to our customers to pay money is the credit allowed period, credit policy. If you are following a liberal credit policy, yani aap apne customers ko bahut zyada credit period dete hain, 4 months, 5 months, then you need more working capital. Kyunki goods to aapne sell kar di lekin ya credit sale thi, तो आपको कैश जनरेट नहीं हुई, इसलिए बिजनेस के ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के लिए आपको वर्किंग कैपिटल अरेंज करनी पड़ेगी. बट इफ यू आर फॉलोइंग स्ट्रिक्ट क्रेडिट पॉलिसी, यू नीड लेस वर्किंग कैपिटल. यानी आपका क्रेडिट पीरियड बहुत कम है, बहुत कम समय में आप अपने डेटर से, कस्टमर से सेल प्रोसीड्स के कैश कलेक्ट कर लेते हैं, तो आपको कैश जनरेट हो गई, इसका मतलब आपको वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट कम रहेगी, बिकॉज यू हैव योर ओन मनी टू ऑपरेट द डे टू डे एक्टिविटीज ऑफ बिजनेस. नाउ द सेवेंथ इज क्रेडिट अवेल. क्रेडिट इज अवेल फ्रॉम सप्लायर्स ऑन क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स. यदि हम अपने सप्लायर से क्रेडिट पर रॉ मटेरियल या फिर फिनिश गुड्स परचेज करते हैं, तो हमने एक तरीके से वर्किंग कैपिटल का कुछ पार्ट अरेंज कर लिया. जैसे वर्किंग कैपिटल के कॉन्सेप्ट में भी हमने समझा कि करंट लायबिलिटीज फाइनेंस द करंट एसेट्स. सो इस तरह हमने गुड्स तो परचेज कर लिए और उसे सेल करके जो कैश जनरेट होगा उसमें से हम अपने सप्लायर को पेमेंट करेंगे. सो इफ सप्लायर्स प्रोवाइड अ लिबरल क्रेडिट फैसिलिटी, देन वी नीड लेस वर्किंग कैपिटल. बट इफ सप्लायर्स फॉलो स्ट्रिक्ट क्रेडिट पॉलिसी, शॉर्ट पीरियड ऑफ क्रेडिट टर्म्स, then we need more working capital. Now the eighth is availability of raw material. Free and continuous supply of raw material, then we need less working capital. हमें production के लिए या फिर trading के लिए जो raw material या फिर goods चाहिए, यदि वह short period में available हो जाते हैं, वो बहुत ही फ्रीली अवेलेबल है, तो हमें लेस वर्किंग कैपिटल लगता है, क्योंकि हमें इन्वेंटरी का स्टॉक बहुत कम रखना पड़ता है. If there is no easy access to goods, like in case of imported goods, then we need more working capital. क्योंकि फिर हमें imported goods का अच्छा stock maintain करके रखना होता है, तो हमें working capital ज़्यादा लगती है. हमारी कुछ investment is closing stock में block हो जाती है. Higher lead time. Lead time means the time gap between placing an order and receiving it. यदि यह टाइम गैप बहुत ज़्यादा है कि आज हम ऑर्डर देते हैं सप्लायर को रॉ मटेरियल या फिर गुड्स के लिए, और वो 1 month के बाद उसे सप्लाई करेगा, तो इस 1 महीने का हमें इन्वेंटरी मेंटेन करना होगा. इस 1 महीने से पहले ही हमें ऑर्डर देना होगा, एडवांस देना होगा, इसलिए हमें ज़्यादा वर्किंग कैपिटल लगेगी.
Now the ninth is operating efficiency. Efficiency is the relation between cost and output. Minimum cost, maximum output. So यदि आपकी organization में operating efficiency है, यानी कि wastage बहुत कम होता है, cost कम है, resources बहुत अच्छे हैं आपके और कम cost पर ही आपको इनसे maximum output generate होता है. Then high degree of efficiency will need less working capital. And low degree of efficiency requires more working capital. क्योंकि फिर आपको inventory और debtors के लिए ज़्यादा working capital की ज़रूरत होगी. Now the tenth is growth prospects. Growth prospects means आप अपने product या services के लिए expansion, diversification भी कर सकते हैं. So if you have good prospects to increase the scale of operation, then you need more working capital. But if there is less growth prospects, then you need less working capital क्योंकि आपके पास opportunities कम हैं. Now the 11th is level of competition. If it is a highly competitive market, then you need more working capital क्योंकि आपको inventory भी रखनी होगी, debtors को credit period भी allowed करना होगा. But if there is less competitive market, then you need less working capital क्योंकि आपका stock भी कम रहेगा, आप अपने customer को credit period भी कम देंगे, तब भी वह customer आपके पास से goods purchase करेगा. Now the 12th is inflation. Inflation means there is increase in the general prices of goods and services. तो यदि हमारी economy में inflation होता है, तो हमें working capital ज़्यादा लगेगी. We need more working capital to maintain the same stock of inventory or the scale of operation. Same amount of goods maintain करने के लिए या same scale of operation के लिए भी हमें अब ज़्यादा working capital लगेगी क्योंकि general prices increase हो गए हैं, economy में inflation है. But if the firm is able to raise proportionate prices, then there is no issue of working capital. लेकिन inflation के साथ आपने अपने भी goods के prices increase कर दिए, services के prices increase कर दिए, तो आपको working capital की problem नहीं होगी. I hope you have understood the factors affecting working capital. If you like this video, like, share and subscribe my channel. Thank you.